हे गाइस, तो आ चुका हूँ नया वीडियो के साथ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वैक्यूम क्लीनर के बारे में, जो मैंने कुछ दिन पहले ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से, जो मुझे पड़ा 300 के आसपास। तो चलिए देखते हैं इसे अनबॉक्सिंग करके कि क्या अंदर क्या है और एक काम कैसे करते हैं ठीक तरीके से, या कैसा प्रोडक्ट है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। ठीक है। तो इसके अंदर क्या क्या है, इसके अंदर है ये जो डिवाइस है वैक्यूम क्लीनर, ये है वैक्यूम क्लीनर। ठीक है, और इसका वायर है। ठीक है, बड़ा है। ठीक है, जो सिगरेट पोर्ट से आप ये कनेक्ट होगा, और इसके अंदर और कुछ नहीं है, एक कनेक्टर है जो आप कोने कोने से क्लीन कर सकते हो। तो और एक है जो मैनुअल सिंपल सा। चलिए इसे इसे काम करते हैं, आपको दिखाता हूँ। तो ये कुछ इस तरह से आपका डिवाइस में कनेक्ट होगा, इस तरह से कनेक्ट होगा। ये आपने कनेक्ट कर दिया, और इसके अंदर कुछ ये जो फिल्टर है, इसमें जो आपका जो डस्ट है वो अंदर ना ही, और बस ठीक है। तो इसे फिट करते हैं फिर से जैसे था ऐसे। फिर यहाँ पर एक लॉक करने की चीज़ है, और इसको प्रेस करना होगा। हो गया हमारा वैक्यूम क्लीनर। ठीक है, तो चलिए गाइस देखते हैं। इसे सिगरेट होल्डर में लगाना है पोर्ट में, इसे इस तरह से पोर्ट में कनेक्ट करना होगा। देखते हैं काम कैसे करते हैं। हाँ, चल रहा है। ठीक, तो गाइस क्लीन करने से पहले मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ कि आप इसे चालू करने से पहले आप अपने गाड़ी का स्टार्ट ऑन कर दीजिए, ताकि आपका बैटरी में कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए पहले स्टार्ट ऑन कर देते हैं, गाड़ी को न्यूट्रल करके गाड़ी स्टार्ट कर दीजिए। फिर ये हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया है। अब इससे क्लीन करते हैं। ठीक है, तो ये बहुत नॉइज़ कर रहा है यार। तो गाइस इसे ओपन करते हैं। ठीक है, कितना हमारा डस्ट इकट्ठा हुआ है वो देखते हैं। तो बस इतना ही। ये कोई, मुझे नहीं लगता है ये प्रॉपर तरीके से भाई वर्क कर रहा है। ये ऐसे आपको फिल्टर को क्लीन करना होगा, ऐसे ऐसे करके। तो ऐसे आपको क्लीन करना होगा आपको काम करने के बाद। तो बस, तो गाइस मैंने इसको यूज़ किया, तो मुझे नहीं लगता है कि ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। मैं तो इसको रिकमेंडेड नहीं करता हूँ कि आप लोग लीजिए इसे, वेस्ट है। इसका जो क्वालिटी है ना, इसका जो क्वालिटी है ठीक ठाक है, लेकिन भाई काम ही नहीं कर रहा है, तो क्वालिटी से क्या ना। तो गाइस मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप इसे मत लीजिए। आप 1000 के अंदर, 1000 के अंदर लीजिए, 1-1500 के अंदर, तो आपको इससे अच्छा। बस वीडियो इतना ही है। अगर इस वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और कमेंट करिए और सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल को।